कभी सोचा है कि आखिर इस्लाम में छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने को क्यों कहा गया है? तो आज जान लेते हैं। वैज्ञानिकों ने जब छींक पर रिसर्च की तो हैरत अंगेज रिजल्ट सामने आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस के मुताबिक छींकने वाले को अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए और सुनने वाले को या रहमुकल्लाह कहना चाहिए। छींक एक मामूली चीज नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है। जब हम छींकते हैं तो हमारा दिल एक सेकंड के लिए रुक जाता है और फिर दोबारा धड़कता है। यही वजह है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह कहकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। मेडिकल साइंस भी मानती है कि छींकना हमारे लिए कितना फायदेमंद है। एक छींक में लगभग 1 लाख कीटाणु बाहर आ जाते हैं। इसके अलावा छींक हमारे फेफड़ों को साफ करती है और फंसी हुई गंदगी को भी बाहर निकालती है। इसलिए हमेशा छींक आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहिएगा। यह हमारे नबी की सुन्नत है।